ये है चेस्ट एंड कोल्ड। इसमें आपको दिख रहा होगा सिट्राजिन, फेनेप्रिन, हाइड्रोक्लोराइड और पैरासीटामोल होता है। यह होता है नॉर्मल खांसी जुकाम के लिए। और पर इसमें सिट्राजिन 5 mg और फेनेप्रिन हाइड्रोक्लोराइड 10 mg और पैरासीटामोल 325 mg में। इसका यूज किया जाता है जैसे बुखार में, सर्दी जुकाम, जैसे नाक बह रहा हो। इसको लेना है नाश्ते के बाद लेना है। जो हमारी ड्राई कफ होता है, सूखी खांसी, एसिड के कारण भी हो सकता है, एलर्जी इसके कारण भी हो सकता है। और बलगम वाली खांसी जैसे अस्थमा, निमोनिया, COPD